السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری آج کی گفتگو کا عنوان ہے انسانی ترقی کا دروازہ آخرت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، کہ نیکیوں میں ایک دوسرے سے سبقت کرو، آگے بڑھو. ترقی کرنا اور آگے بڑھنا یہ انسان کی فطرت ہے. ہر انسان جو بھی کسی شعبے میں کام کرتا ہو، ڈاکٹر ہو، کاروباری ہو، تاجر ہو، اسکول کالج میں پڑھانے والا ٹیچر پروفیسر ہو، کوئی رائٹر ہو، لکھنے والا مصنف ہو، غرض کسی بھی زندگی کے شعبے میں آدمی کام کر رہا ہو، اس کی یہ دلی خواہش ہوتی ہے کہ میں ترقی کروں، آگے بڑھوں. یہ آگے بڑھنا، ترقی کرنا انسان کی فطرت میں داخل ہے. کوئی نہیں چاہتا کہ میں پیچھے رہوں. یہ کوشش کرنا، جد و جہد کرنا اسی لیے ہوتا ہے کہ آدمی زیادہ سے زیادہ منزلیں طے کرنا چاہتا ہے، اس کی اڑان اونچی ہوتی ہے، بلند پرواز. وہ کہتا ہے کہ یہ ملا تو اس سے اور آگے ہو، اور آگے ہو، اور آگے ہو، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں. تو وہ تو چاہتا ہے کہ میں ستاروں سے بھی آگے نکل جاؤں. یہ انسان کی فطرت ہے اور اس کی بناوٹ کا تقاضا ہے. اب یہ زندگی کے جو ہمارے مختلف حصے اور میدان ہیں جن میں ہم کام کرتے ہیں، ان میں ترقی آدمی کرے، کوشش کرے، آگے بڑھے، لیکن ایک محدود اس کی ترقی رہتی ہے. کتنا آگے بڑھے گا؟ بڑے سے بڑا ڈاکٹر بن جائے گا، بڑے سے بڑا انجینئر بن جائے گا، بہت اچھا مصنف، بہت اچھا رائٹر بن جائے گا، بہت کامیاب انسان بن جائے گا. جس میدان کا بھی وہ ہے، اس میدان میں وہ کامیابی کے جھنڈے گاڑ دے گا، زیادہ زیادہ یہی ہو سکتا ہے. لیکن بہرحال ایک حد پر جا کر وہ رک جائے گا کہ اب اس سے آگے کوئی منزل نہیں ہے. اس لیے کہ دنیا میں ہر چیز کی ایک حد مقرر ہے، ہماری عمر کی بھی ایک حد مقرر ہے. ہمارا قد بڑھتا ہے، قد میں ترقی ہوتی ہے، قد کی بھی ایک حد مقرر ہے، وہاں جا کے قد بڑھنا رک جاتا ہے. ہماری جوانی کی بھی ایک حد مقرر ہے کہ جوانی میں جوانی ملتی ہے تو وہ بھی ایک حد پر جا کر ختم ہو جاتی ہے، پھر آگے بڑھاپا شروع ہو جاتا ہے. بچپن ہے، لڑکپن ہے، اس کی بھی ایک حد مقرر ہے کہ وہاں جا کر بچپن ختم ہو جاتا ہے، بچہ جوان ہونے لگتا ہے. تو غرض جو بھی ہماری طاقتیں ہیں، صلاحیتیں ہیں، چاہے وہ ہماری اپنی جد و جہد کے نتیجے میں ہوں اور چاہے پروردگار کی دی ہوئی ہوں، لیکن اس دنیا میں رہتے ہوئے، اس دنیا میں رہتے ہوئے کوئی بھی چیز لامحدود نہیں ہے. ہر چیز ایک حد پر جا کر ختم ہو جاتی ہے، پھر اس سے آگے کوئی منزل نہیں رہتی. جبکہ انسان یہ چاہتا ہے کہ میں آگے چلتا ہی چلا جاؤں، بڑھتا ہی چلا جاؤں، تو اس کی جو فطرت کی یہ آواز ہے اور اس کی فطرت کا یہ تقاضا ہے، اس تقاضے کو پورا کرنے کے لیے پروردگار نے عالم بنایا ہے. وہ عالم بنایا ہے جو اس دنیا کے بعد دوسرا آنا ہے. وہاں ترقی کی کوئی حد اور بسی نہیں ہے. بڑھتے رہو، بڑھتے رہو، بڑھتے رہو، چلتے رہو، کہیں جا کر رکنا ہی نہیں ہے. وہاں کی نعمتیں، وہاں کی راحتیں، وہاں کی لذتیں، وہاں کے عیش و آرام،
वो तमाम चीज़ें वो हैं कि जो किसी एक जगह जाकर ख़त्म नहीं होती, बल्कि एक के बाद और, उसके बाद और, उसके बाद और ही और रहता है। इस दुनिया के अंदर तो ये मुमकिन नहीं है कि और के बाद फिर और ना आए। आखिर और के बाद कहीं ना कहीं आपको फुल स्टॉप करना ही पड़ता है कि भाई बस और नहीं। तो वो जो फितरत की पुकार है कि वो और चाहता है, उस फितरत की पुकार के लिए परवरदिगार ने एक और आलम बरपा किया है। वहाँ जाकर फितरत की ये ज़रूरत और तकादा पूरा होगा कि इंसान आगे बढ़ता ही चला जाएगा और वो कभी उसका आगे बढ़ना ख़त्म नहीं होगा। आप ये बात भी जानते हैं और हम सबको मालूम है कि इंसान के अंदर तनव्वो है, रंगारंगी है, यानी एक किस्म की चीज़ आदमी हमेशा पसंद नहीं करता। अगर आप चाहें कि साहब एक ही चीज़ मैं रोज़ाना खाता रहूं तो आपका दिल भर जाएगा। हर रोज़ ईद नेस के हलवा खुरत कसे, हर दिन ईद नहीं होती कि आदमी हलवा ही खाता रहे। कभी कहेगा आज ये खाऊंगा तो अगले दिन कहेगा भाई कुछ और खाओ। एक ही किस्म का खाना, एक ही किस्म की चीज़, चाहे पहनने की हो, चाहे खाने की हो, चाहे इस्तेमाल की हो, कोई भी चीज़ हो, हर चीज़ में इंसान चाहता है कि अब कोई तब्दीली आए। और यही वजह है कि नए नए फैशन ईजाद होते हैं। फैशन क्यों बदलते हैं? फैशन बदलते हैं इंसानी फितरत के तकाजे को पूरा करने के लिए। अब फैशन ये बना के साहब ये ऐसे कपड़े पहने जाएं, अब इंसान पहनते पहनते उगता गया भाई ये तो बहुत दिन हो गए ऐसे पहनते हुए, अब कोई और डिज़ाइन आना चाहिए। तो डिज़ाइन बनाने वाले कपड़ों के माहिर बैठे हुए हैं, वो डिज़ाइनर नए नए डिज़ाइन ईजाद करते हैं कि अब ये नहीं तो ये डिज़ाइन चल पड़ा, अब उसको लोगों ने ले लिया। फिर कुछ दिनों के बाद फिर अंदर से आवाज़ आई, लोगों ने कहा भाई ये बहुत पुराना हो गया, अब नया लाओ। उसने कहा नया लो, ये ले लो। तो लिबास में हो, बालों की बनावट में हो कि बाल ऐसे नहीं था, वैसे होने चाहिए, अब ऐसे नहीं ऐसे होने चाहिए, चाहे वो औरतों के हों या मर्दों के हों, सबके अंदर होता है ये। खाने पीने में भी यही होता है। इस तरह इंसान मकान बनाता है, मकान बनाने में भी डिज़ाइन बदलते रहते हैं। साहब इस किस्म की कोठी नहीं, वैसी ही पुरानी हो गई है डिज़ाइन, अब नया होना चाहिए। बाद दफे वो पुराना फिर नया होकर आ जाता है कि जो पहले बना करते थे उस किस्म के मकान आ, तब फिर दोबारा बनने लगे, वो नए मालूम होने लगे। तो इतना पुराना हो गया था कि लोग भूल गए थे, अब आया तो नया लगने लगा। तो ये तमाम चीज़ें जो हम रात दिन दुनिया में देखते हैं, मनाज़िर नज़र आते हैं, बाज़ारों में देखते हैं और मुख्तलिफ जगहों पर हमें देखने को मिलती हैं, वो इंसानी फितरत का जो तनव्वो है, रंगारंगी है, एक चीज़ पर इंसान बस नहीं करता, तब्दीली चाहता है। अब वो तब्दीली दुनिया के अंदर तो बस उसकी बजाय थोड़ा कुछ और बदल दिया, वहां जाने के बाद उस दुनिया में भी तब्दीलियां होंगी, तनव्वो पसंदी होगी। ये नहीं होगा कि एक ही किस्म का खाना, एक ही किस्म का रहना, एक ही किस्म की जिंदगी, बल्कि वहां तो हर दिन नया होगा। हर दिन आज कुछ है तो कल कुछ, परसों फिर कुछ और, फिर और कुछ और। तो इंसान को हर दिन नया मालूम होगा कि अरे ये तो पहले देखता ही कहानी, तो ये तो आज नई चीज़ आ गई। तो उसको वो जिद्दत पसंदी और उसे किसी अजीब किस्म की खुशी हासिल होगी एक नई चीज़ देखकर। अरबी का एक मकूला है और इंसान की जो तबीयत है उसको जाहिर करता है, वो यह है कि कुल्लू जदीद लजीज़ुन, हर नई चीज़ मज़ेदार होती है। कोई भी नई चीज़ सामने आए आदमी को अच्छी लगती है, मैं तो बिल्कुल नई बात है, नया डिज़ाइन है, नई चीज़ आई है। तो उस आलम में हर दिन नई चीज़ आएगी, खाने में हो, रहने में हो, ज़िंदगी के अंदाज़ में हो, हर दिन नई चीज़ आएगी।
तो जो वो तरक्की है इंसान की, वो इंसान आगे बढ़ता रहेगा बढ़ता रहेगा, और वो कभी उसका आगे बढ़ना कहीं जाकर रुकेगा नहीं, वो चलता ही चला जाएगा। इसलिए कि वो आलम लामहदूद है, हम इस दुनिया में तो तसव्वुर कर ही नहीं सकते, यहाँ तो महदूद दुनिया है। आप अगर सैर व तफरी को निकलेंगे तो दुनिया के आखिरी किनारे पर जाकर ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी, भाई आखिरी किनारा देख लिया अब वापस चलो, कहीं और इससे आगे ज़मीन है ही नहीं। लेकिन वहाँ तो वो दुनिया भी लामहदूद होगी और दुनिया की चीज़ें भी लामहदूद होंगी। इसलिए जो तरक्की है और इंसान के अंदर एक ये चाहत है आगे बढ़ने की, वो पूरी होगी आलम आखरत के ज़रिए। इसलिए इंसानी तरक्की का दरवाज़ा आखरत है कि उससे निकलने के बाद, उससे गुज़रने के बाद आदमी आगे ही बढ़ता चला जाएगा। लेकिन एक शर्त है इसमें, वो शर्त हमारे सामने रहनी चाहिए कि उस दूसरी दुनिया में भी दो तरह की चीज़ें हैं, एक राहत व आराम देने वाली और दूसरे तकलीफ़ें देने वाली। अच्छे काम करने वालों को जो दुनिया मिलेगी वो राहत देने वाली आराम देने वाली मिलेगी, जिसका उन्वान जन्नत है। बुरे काम करने वाले, ख़राब ज़िंदगी गुजारने वालों को जो वहाँ दुनिया मिलेगी वो ख़राब दुनिया मिलेगी, वो अज़ाब की दुनिया है। तो तरक्की तो दोनों तरफ होगी, तकलीफ़ों में भी तरक्की होगी, आराम में भी तरक्की होगी। इसलिए अगर राहत व आराम की तरक्की चाहिए तो उस दुनिया को इस दुनिया में बनाना पड़ेगा, बनेगी वो दुनिया यहाँ रहते हुए। यहाँ आपको सोचना है कि मैं उस दुनिया में जाऊँगा तो वो मुझे कैसी मिलेगी, यहाँ सोचना है। यहाँ अगर आपने ठीक ज़िंदगी गुजारी जैसी गुजारनी चाहिए, अपने परवरदिगार की मर्ज़ी के मुताबिक गुजारी, नेकी के साथ गुजारी, अच्छाई के साथ गुजारी, भलाई के साथ गुजारी, तो समझ लिए कि दूसरी दुनिया आपको अच्छी मिलेगी। अब वहाँ के आराम और राहत में आप खूब तरक्की करेंगे, बढ़ते चले जाएंगे। अगर यहाँ गफलत में रहे और यहीं के खोकर रह गए, यहीं सोचा ही नहीं यहाँ पर, और अचानक मालूम हुआ कि आ गया मौत का फरिश्ता लेने के वास्ते कि चलो भैया वो तो आएगा, वो हमारे मर्ज़ी पर थोड़ा ही है, वो तो अपनी मर्ज़ी से आएगा, मालिक की मर्ज़ी से आएगा, और जब वो आएगा तो हमें जाना पड़ेगा, इसलिए कि ये चीज़ तो हमारे कब्ज़े में है ही नहीं। अमल करना तो हमारे कब्ज़े में है, अच्छा या बुरा, लेकिन मौत और ज़िंदगी ये तो हमारे कब्ज़े में नहीं है, ये तो उस बनाने वाले के कब्ज़े में है, उसके इख्तियार में है। जिसने भेजा है वो जब चाहे बुला ले। अब वो बुलाने आ गया और मालूम हुआ कि यहाँ तो कुछ किया नहीं था, वहाँ पहुँचे तो मामला गड़बड़, तो ये अभी से सोचना पड़ेगा और गौर करना पड़ेगा, नहीं तो बाद में सोचने से कुछ फ़ायदा नहीं। जब चिड़ियाँ खेत चुग जाएँ तो फिर अफसोस करने से क्या फ़ायदा, क्या अब हाथ मलते रह जाओ कि मियाँ हाय हमारा तो खेती ख़त्म हो गया, उस वक्त कोई फ़ायदा नहीं है। इससे पहले के वो वक्त आए, हर इंसान को अपनी समझ अकल फहम व इल्म इन सब चीज़ों से काम लेकर अपना रास्ता मुतय्यन कर लेना चाहिए, अपनी डगर चुन लेनी चाहिए, और ये समझना चाहिए कि यही डगर आगे जा रही है, ये ख़त्म नहीं हो रही है। अच्छाई की डगर यहाँ से लेके वहाँ तक चली गई है और बुराई की डगर यहाँ से लेके वहाँ तक चली गई है। तो ये ना समझे कि बस बुराई कर ली ख़त्म हुआ जी, मामला मर गए कब गए, अच्छाई कर ली लो ख़त्म हुई, किसने पूछना है, नहीं, ये सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा है, सब कुछ लिखा जा रहा है। जैसे इस वक्त हमारी तकरीर रिकॉर्ड हो रही है, कैमरा सामने लगा हुआ है, जो कुछ हम बोल रहे हैं, जो कुछ हमारी ज़बान से निकल रहा है, जो हमारा एक्शन है, वो सब कैमरे के अंदर महफूज है।
बिल्कुल इसी तरह कैमरा दिखा देगा जैसा हमने यहाँ बैठ के किया है। बस यही समझ लीजिए कि ये एक्शन और ये कैमरा यही दुनिया और आखिरत की मिसाल है। सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा है, बस वहाँ कैमरा ऑन कर दिया जाएगा, सारी मूवी तो ऊपर आ जाएगी जो कुछ किया है। तो तरक्की का जो दरवाज़ा है वो ये दुनिया नहीं है, आखरत है। और एक बात और भी ज़रा समझने वाली है, गहरी बात है ज़रा सी, लेकिन इंसान बहरहाल समझ रखता है, गहरी बात भी समझता है। गहरी बात ये है कि सबसे बड़ी जो दौलत है इस दुनिया में सबसे बड़ी दौलत दिल का सुकून और इत्मीनान है। ये सबसे बड़ी दौलत है। आपके पास सोने चांदी के ढेर लगे हुए हों, कितना ही आपके पास बैंक बैलेंस हो, सब कुछ हो, लेकिन अगर दिल को सुकून और करार नहीं है तो ये सब कुछ बेकार नज़र आता है। और अगर दिल को सुकून है, इत्मीनान है, तो सब कुछ अच्छा लगता है। सबसे बड़ी दौलत इस दुनिया में दिल का सुकून और इत्मीनान है। ये दिल का सुकून है क्या चीज़ जिसको दुनिया तलाश करती फिरती है, जिसे कॉज ऑफ टेंशन हो रही है, सुकून नहीं है, फिक्र है, ये दिल का सुकून है क्या चीज़? दिल का सुकून दरअसल इस बदन और जिस्म के साथ ताल्लुक़ नहीं रखता। दिल के सुकून का ताल्लुक़ है हमारी आत्मा और रूह के साथ। दिल ये नहीं है जो सीने में धड़कता है, असल दिल तो वो एहसास है जो अंदर है। ये दिल तो एक ऊपर से नज़र आता है, जिसे शायर कहता है कि बहुत शोर सुनते थे सीने में दिल का, जो चीरा तो एक कतरे खून निकला। बड़ा शोर था, हाय दिल हाय दिल, और चीर के देखा तो उसमें से खून का एक कतरा निकला। ये है साहब दिल, ये तो दिल ऊपर का दिल है। असल दिल तो वो है जो इस दिल के अंदर है। दिल के अंदर भी दिल है, वो दिल है एहसास, उसका ताल्लुक़ है रूह के साथ। जब रूह को सुकून होता है, शांति होती है, तो दिल मुतमईन रहता है, इत्मीनान रहता है, सुकून रहता है। रूह का इत्मीनान कैसे होता है? कुरान कहता है अला बिज़िक्रिल्लाही तत्मईन्नल क़ुलूब। सुनो, अल्लाह के ज़िक्र से दिलों को इत्मीनान होता है। अगर मालिक से लॉ लगा ली जाए, लॉ लगाने का मतलब ये नहीं है कि आप हर वक्त उसका नाम जपते रहे, लॉ लगाना इसको नहीं कहते। लोग गलत समझते हैं कि समझते हैं आप तस्बीह पढ़ रहे हैं या नाम जप रहे हैं, वो लॉ लगाना नहीं है। लॉ लगाना ये है कि आपको ये एहसास रहे कि मैं बंदा हूँ, मेरा एक आका है, मैं उस आका का ग़ुलाम हूँ, वो मेरा मालिक है, मेरा रब है, मेरा परवरदिगार है, वो मुझसे मोहब्बत करता है, मैं भी उससे मोहब्बत करता हूँ। ये मोहब्बत का जो रिश्ता है अब्द और माबूद का, मालिक और बंदे का, इस मोहब्बत के रिश्ते में मालिक की फरमाबरदारी करना मोहब्बत के साथ, मेरा मालिक ये चाहता है, मेरा मालिक इससे राज़ी है, मेरा मालिक इससे खुश है, जब आदमी ये करता है तो उसका दिल मुतमईन रहता है। फिर वो दुनिया में लोगों को फ़ायदा पहुंचाता है, इंसानियत की खिदमत करता है, बग़ैर किसी लालच के, बग़ैर किसी हिर्स के, बग़ैर किसी तमा के, वो लोगों के काम आता है। वो एक ऐसा मुफीद वजूद बन जाता है, एक ऐसा चराग हो जाता है कि उससे और चराग जलते हैं, जो रोशनी देता है। बस ये है दरअसल इंसान, ये इंसान है जो तरक्की करता है इस दुनिया से लेकर उस दुनिया तक। इस दुनिया में भी सुकून और इत्मीनान के साथ वो आगे बढ़ता जा रहा है, लोगों के काम आ रहा है, ख़ुद भी पुरसकून है, लोगों की ज़िंदगियों से भी सुकून इत्मीनान की कोशिश कर रहा है, कोई पैसे से या खिदमत से, जिस तरह से भी हो सकता है।
और इसी तरह फिर वो वहाँ जाकर भी उसको वही शांति, वही सुकून वहाँ मिलेगा। तो दरअसल मैं जो बात अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि आज की दुनिया में सबसे बड़ी तलाश शांति की है, सुकून की है, और ये सुकून दुनिया की दौलत वगैरह से नहीं मिलता। दौलत कोई बुरी चीज़ नहीं, मैं नहीं कहता कि बुरी चीज़ है, वो भी काम की चीज़ है। हलाल रास्ते से कमाओ, अच्छे रास्ते से कमाओ, अच्छे रास्ते पर खर्च करो, लेकिन असल चीज़ जो इंसानियत है, शराफत है इंसान की, और अपने मालिक के साथ ताल्लुक़ है, वो इंसानी तरक्की का रास्ता खोलता है इस दुनिया में भी और उस दुनिया में भी। तो कुरान मजीद से मैंने आपके सामने एक आयत का हिस्सा पढ़कर बात शुरू की थी कि फस्तबिकुल खैरात, नेकियों में आगे बढ़ो, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो। उसने ये किया, मैं इससे ज़्यादा करूं, उसने इतना काम किया, मैं इससे ज़्यादा काम करूं, तो आप देखेंगे कि ख़ुद भी आपको इत्मीनान और सुकून हासिल होगा, परवरदिगार राज़ी होंगे, और आपके लिए तरक्की का दरवाज़ा इस दुनिया से उस दुनिया तक खुलता चला जाएगा, आगे बढ़ते चले जाएंगे आप। मौत भी आपका रास्ता नहीं रोकेगी, मौत आएगी, वो तो आनी है, हर एक को आनी है, लेकिन उस दरवाजे से निकलकर जब आप पहुँचेंगे दूसरे आलम में, तो वहाँ भी आपको मालूम होगा कि ये आलम तो उस पिछले आलम से भी बहुत बढ़िया है, यहाँ तो और भी ज़्यादा मौके हैं आगे बढ़ने के, वहाँ भी आप आगे बढ़ते चले जाएंगे, परवरदिगार की नेमतें वो हासिल होंगी, वो खुशियाँ मिलेंगी, वो सुकून मिलेगा, वो राहत मिलेगी कि आप जिसे कहिए हिंदी ज़बान में प्रसन्न हो जाएंगे, निहाल हो जाएंगे। तो निहाल होने का, प्रसन्न होने का रास्ता बताया जा रहा है कि ये तरक्की का रास्ता, आखरत का रास्ता है, वरना दुनिया का लालच ना कभी ख़त्म हुआ है ना कभी ख़त्म होगा, और दुनिया के लालच में सुकून नहीं है, तरक्की नहीं है, शांति नहीं है। तो ये बातें मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ की, कोई फ़लसफ़ा नहीं है, छोटी हल्की हल्की बातें, प्यार की बातें हैं। आइए हम सब मिलकर अपनी ज़िंदगी को खुशियों से भर दें, इस दुनिया में अमन की बहारें आ जाएं, हर एक दूसरे से प्यार करें, हर एक दूसरे का भला चाहे, यही इंसानियत है और यही इंसानियत का ऊंचा मर्तबा है। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।